बेल्ट वेल्ट कस दी। बेल्ट मैम कसी नहीं जाती, इसमें कोई बेल्ट कसने लायक नहीं, वो चेंज होती है सीधा। हाँ, तो उसने ये तो कहा कि अब की बार अगर प्रॉब्लम होगी, हाँ वो अब वो चेंज 2 होती लोगों में शायद पता नहीं चला, 2 के कपड़ों में है। हाँ तभी 2 कि लोग नहीं हैं। पता चला। अब वो जब 5-6 लोग हो गए